बिहार पुलिस सबऑर्डिनेट सर्विस कमीशन बीपीएससी का टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आउट हो गया है। तो जो भी कैंडिडेट इसका टाइपिंग टेस्ट का वेट कर रहे थे वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कि कब उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। और इसमें कुल 133 पदों पर रिक्रूटमेंट थी और इसका जो रिक्रूटमेंट आया था 2020 में आया था। तो इस वीडियो को आप जितना होगा शेयर कर दीजिएगा और इसका जो एडमिट कार्ड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप लोग क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी तरह की लेटेस्ट वैकेंसी एडमिट कार्ड रिजल्ट की जानकारी के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।